दोस्तों ये आदमी इतना बड़ा अंडा ले जा रहा होता है, तभी देखता है कि एक घर में बहुत तेज धुआं आ रहा है और वो दौड़ कर जाता है और एक पानी की पाइप लेता है और घर में जाकर मारने लगता है। लेकिन तभी उस घर में इसका दोस्त रहता है और उसको रोकता है। तभी वो पूछता है इस घर में क्या कर रहे हो। वो कहता है अरे यार मैं गलती से फंस गया। फिर ये दोनों बाहर आते हैं, लेकिन तभी इस आदमी की बीवी वहाँ पर पहुंच जाती है और ये दोनों डर जाते हैं। तभी इसका दोस्त उसको एक गिफ्ट देकर वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन तभी इसकी बीवी रस्सी से इन दोनों को पकड़ लेती है और उनकी खटिया खड़ी करने वाली होती है। तभी इनका तीसरा दोस्त आ जाता है और पानी मारकर इन तीनों को बचा लेता है। दोस्तों इन जैसे दोस्तों के लिए एक लाइक और कमेंट तो जरूर बनता है।